ओके गाइस, अगर आप लोग अपने लिए कोई बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं अंडर 2000 रुपीज, जहाँ पर आपको चाहिए एक मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि लाइटनिंग से तो भरा हुआ हो ही, साथ में उसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी सही हो। बट गाइस दिक्कत ये है कि अगर आप अमेज़न पे गेमिंग कीबोर्ड ढूंढोगे ना तो आपके सामने लंबी चौड़ी लिस्ट मिल जाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप 5 बेस्ट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड्स जो कि आपको अंडर 2000 रुपीज में मिलते हैं। सभी कीबोर्ड्स में आपको भर भर के RGB इफेक्ट्स तो मिल ही जाते हैं, उसके अलावा इन कीबोर्ड्स की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो भी काफी बेहतर आती है। सो मेक श्योर टू वॉच द वीडियो टिल द एंड एंड डिस्क्रिप्शन में आपको सभी कीबोर्ड्स का बेस्ट डिस्काउंटेड बाइंग लिंक मिल जाएगा। और हाँ, अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाओ ना तो यार सब्सक्राइब बटन को भी दबा देना और बगल वाले बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर देना। बाकी गाइस चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस लिस्ट में नंबर 5 पे जो कीबोर्ड आता है ये आपको मिल जाता है HP की तरफ से। HP का GK100। अभी ये जो गेमिंग कीबोर्ड है ना स्लीक एंड स्लिम डिजाइन में आता है, एकदम कम बेजल्स पे आता है, किसी भी तरह कोई भी रिस्ट पैड आपको नहीं मिलता। बट इसका जो प्राइस है ना वो है अराउंड 1700 रुपीज। तो 1700 रुपए में आपको ब्लू स्विच मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाता है जो कि आपको RGB इफेक्ट्स भी काफी सही दे देगा। लाइक इसके हर बटन में आपको RGB इफेक्ट मिलता है एंड इसके RGB को आप 9 से भी ज्यादा अलग अलग तरह गेमिंग मोड्स में चेंज कर सकते हो। एल्यूमिनियम बिल्ड है और उसके अलावा इसका जो सरफेस आता है कीज का वो फ्लैट नहीं आता, वो गेमर्स के हिसाब से आता है। लाइक कर्व्ड की कैप्स आते हैं एंड जो इसके की कैप्स है ना उन पे आपको मैट फिनिश मिल जाता है। सो दैट जब भी आप अपनी उंगलियां उस पे रखोगे ना तो आपकी उंगलियां फिसलेंगी नहीं, एक ही जगह पे स्टिक रहती है। तो इससे आसानी रहती है कीज को बार बार दबाने में। बाकी नॉर्मल सभी तरह के फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो भी किसी मैकेनिकल कीबोर्ड में होते हैं। एंड यस 1800 रुपए के प्राइस पे आपको ब्लू स्विच मैकेनिकल कीबोर्ड मिल रहा है, काफी सही बिल्ड क्वालिटी है। केबल की बात करूं, केबल इसकी नॉर्मल रबराइज्ड आती है बट काफी अच्छी है। HP जैसे ब्रांड की तरफ से आपको 1700 रुपए में एक मैकेनिकल कीबोर्ड मिल रहा है, काफी सही डील है केवल उन लोगों के लिए जिनको कॉम्पैक्ट साइज का स्लिक एंड स्लिम कीबोर्ड पसंद है। बाकी नहीं तो और भी काफी ऑप्शंस मैं आपको बता रहा हूँ। वेल इस कीबोर्ड की जो वारंटी है वो आपको 1 साल की मिलेगी एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक दे चुका हूँ, जाके चेकआउट कर सकते हो। एट नंबर 4 जो कीबोर्ड आता है ये आपको मिलता है रेड गियर की तरफ से। रेड गियर का बोट शैडो। अभी ये भी एक ब्लू स्विच मैकेनिकल कीबोर्ड है जो कि आपको काफी अच्छा एक्सपीरियंस दे देगा। इसका प्राइस अराउंड 1800 रुपए के आसपास है एंड 1800 रुपए में काफी सही डील है क्योंकि यहाँ पर आपको फ्लोटिंग की कैप्स मिल जाते हैं एंड इसका जो डिजाइन है वो अगेन स्लीक एंड स्लिम है काफी ज्यादा। ऊपर की तरफ की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो मेटेलिक है, काफी ज्यादा अच्छी है। केबल भी इसकी ब्रेडेड नहीं आती बट रबराइज्ड और मोटी केबल आती है। एंड यहाँ पर जो बटन्स है ना, लाइक अगर आप लाइट ऑफ भी करना चाहो ना तो कर सकते हो, आपको एक एक बटन आसानी से दिखेगा। बाकी सभी बटन को मेंशन किया गया है सो दैट आप इसको दिन में भी यूज कर सकते हो विदाउट लाइटिंग, और चाहो तो रात में लाइट जला के भी यूज कर सकते हो। बाकी इसमें आपको 26 एंटी घोस्टिंग कीज मिल जाते हैं। अभी जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं, एंटी घोस्टिंग कीज का मतलब बेसिकली होता है जब आप एक ही टाइम पे 4-5 कीज दबाते हो तो वो सभी कीज दबते हैं। वहीं जो घोस्टिंग कीज होते हैं वहां पर एक की के साथ दूसरा की नहीं दब पाता, वो मिस हो जाता है। तो इसमें आपको ऑलमोस्ट 26 जो कीज है वो एंटी घोस्टिंग मिल रहे हैं, ये भी काफी सही चीज है। बाकी सारी चीजें नॉर्मल है। रेड गियर की तरफ से 1 साल की आपको वारंटी मिल जाएगी। गाइस दैट नंबर 3 जो कीबोर्ड आता है ये आपको मिल जाता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से, इनका CB-GK12। ये जो कीबोर्ड है ना ये भी यार काफी ज्यादा मैसिव एक्सपीरियंस दे देगा आपको। अगर आपने कॉस्मिक बाइट का कोई प्रोडक्ट पहले यूज किया है तो गो फॉर इट, काफी अच्छा कीबोर्ड है। आपको एल्यूमिनियम फिनिश मिलता है ऊपर की तरफ एकदम मेटेलिक एंड ये एक WASD कीबोर्ड है, मतलब वायर्ड एल्यूमिनियम स्लीक डिजाइन कीबोर्ड। ये कॉस्मिक बाइट की खुद की लाइनिंग है, खैर काफी सही है। इसकी जो केबल क्वालिटी है वो आपको ब्रेडेड नहीं मिलती, नॉर्मल मिलती है एंड सभी तरह के RGB इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे इसमें। 5-6 से भी ज्यादा आपको RGBs ऑन वन टाइम मिल जाती है, आप यूज कर सकते हो। विंडोज बटन की लॉकर मिल जाता है, आप विंडोज को लॉक कर सकते हो जब चाहो तब। बाकी मल्टी फंक्शन कीज भी मिल जाते हैं ऊपर की तरफ। एंड ये जो कीबोर्ड है ना ऑल की एंटी घोस्टिंग मिलते हैं इसके, मतलब जितने भी इसके कीज हैं सभी एंटी घोस्टिंग कीज हैं। तो गेमिंग में जब भी आप धड़ाधड़ बटन दबाओगे ना तो कोई भी बटन मिस नहीं होगा, सभी दबते हैं। एक टाइम पे 2-3 लोग एक कीबोर्ड से जब मल्टीप्लेयर गेम्स खेलते हैं तो उनके लिए काफी आसानी रहती है। बाकी इसकी जो बैकलाइटिंग है उनको बेसिकली उन्होंने रेनबो बैकलाइटिंग का नाम दिया है, जिसको आप अलग अलग इफेक्ट्स में चेंज कर सकते हो। ऑलमोस्ट 10 LED इफेक्ट्स इसमें दिए हुए हैं, 3 लेवल्स की आप इसमें ब्राइटनेस को एडजस्टमेंट कर पाओगे एंड उसकी स्पीड को भी एडजस्ट कर सकते हो। बाकी सॉफ्टवेयर का सपोर्ट मिल जाता है जिससे आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हो। एट नंबर 2 जो कीबोर्ड आता है ना गाइस ये आपको ANT eSport की तरफ
से मिलता है। ये भी ब्लू स्विच कीज के साथ आता है, मैकेनिकल कीबोर्ड है एंड ये जो कीबोर्ड है ना इसमें आपको रिस्ट पैड मिल जाएगा, प्लस इसकी जो बॉडी है वो भी एल्यूमिनियम फिनिश ही आती है, मेटेलिक है, काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। गेमिंग के लिए स्पेशली ये अच्छा इसलिए है क्योंकि इसमें आपको रिस्ट पैड मिल रहा है एंड मैकेनिकल तो है ही। बाकी इसके जो कीज की फ्लोटिंग है वो एकदम गेमर्स के हिसाब से काफी फिट है, एक जो कर्व बनता है ऊपर की तरफ वो काफी सही है। बाकी पीछे के फ्लिप स्टैंड्स को खोलने के बाद तो और भी काफी सही सीन बन जाता है। बाकी इसके जो इफेक्ट्स हैं उनको भी आप काफी तरह के अलग अलग इफेक्ट्स में चेंज कर सकते हो। बाकी इसमें आपको 26 एंटी होस्टिंग कीज मिलते हैं, सारे कीज एंटी होस्टिंग नहीं आते। तो ये जो कीबोर्ड है इसका डिजाइन भी काफी ज्यादा एर्गोनॉमिक है एंड ड्यूरेबल कीबोर्ड है, वाटर रेसिस्टेंट भी आपको इसमें मिल जाएगा। ये ऑप्शन भी काफी सही है। 2000 रुपए के आसपास अगर आप कोई कीबोर्ड ढूंढ रहे हो ये ले सकते हो। 1 ईयर की वारंटी आपको इस पर भी मिल जाती है। गाइस Z नंबर 1 जो कीबोर्ड आता है ये आपको मिलता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से। कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला ये जो कीबोर्ड है ना ये 10 कीलेस कीबोर्ड है, तो जिनको कॉम्पैक्ट साइज का छोटा कीबोर्ड पसंद है वो इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल मेरी तरह। अभी ये जो कीबोर्ड है ना पर की RGB मिल जाती है आपको, इसमें पर की RGB आप इसमें एडजस्ट कर सकते हो। बाकी ये भी मैकेनिकल एंड ब्लू स्विच वाला ही कीबोर्ड है। वेल प्राइस की अगर मैं आपसे बात करूं तो 2000 रुपए से लेके 2200 रुपए के प्राइस तक ये कीबोर्ड आपको मिलता है एंड फायरफ्लाई के नाम से काफी ज्यादा फेमस है। अभी इसमें आपको 18 प्रीसेट कॉन्फ़िगरेशंस मिल जाती है मैकेनिकल कीबोर्ड की, जो कि आप इसके सॉफ्टवेयर के थ्रू अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो आपके कंफर्ट के हिसाब से। बाकी इसके जो की कैप्स है ना वो भी बैकवर्ड लीनिंग पोजीशन के साथ आते हैं, लाइक जो गेमर्स को चाहिए होते हैं, मतलब एक कर्व बना देते हैं जो कि गेमर्स के लिए काफी हेल्पफुल रहता है। बाकी पीछे के स्टैंड्स को खोलने के बाद तो ये कीबोर्ड काफी सही बन जाता है। इसके जो बटन है उसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी सही है। ब्रेडेड केबल आती है, ये एकमात्र ऐसा कीबोर्ड मिला मेरे को जिसमें आपको ब्रेडेड केबल मिलती है एंड गोल्डन प्लेटेड USB तो ऑलमोस्ट सभी में मिल जाती है, तो काफी सही है। ये कीबोर्ड भी 1 साल की वारंटी आपको इस पर भी मिल जाएगी, तो जिनको कॉम्पैक्ट साइज का कीबोर्ड चाहिए वो इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। वेल गाइस लिस्ट में बताए गए सारे कीबोर्ड्स मैकेनिकल है, सभी में आपको ब्लू स्विचेस मिलते हैं, सभी 2000 रुपए के आसपास मिलते हैं, तो आप अपनी नीड एंड अपने बजट के हिसाब से इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। वेल इनके अलावा मैंने कुछ अदर ऑप्शंस भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, लाइक ANT eSport का एक कॉम्पैक्ट साइज वाला कीबोर्ड भी आता है, वो भी मैंने दिया हुआ है एंड और भी 2-3 ऑप्शंस दिए, बट उनके साथ आप तभी जाना जब आपको इनमें से कोई कीबोर्ड अवेलेबल ना मिले। बाकी गाइस कैसी लगी है वीडियो बताना नीचे कॉमेंट्स में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करके जाना। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए गैजेट के साथ में।